हेलो दोस्तों, सभी को स्वागत है मेरा कि आज आप लोगों को छोटा सा वीडियो शेयर करना चाहती हूँ। अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ऐसा बात कुछ नहीं है कि ठंडी का मौसम का वजह से आप लोगों को सर्दी खांसी की बुखार हो रहा है, फिर कफ सिरप वगैरह दवाई वगैरह फिर भी कम नहीं हो रहा है, तो अपने बीमार के लिए खुद डॉक्टर बन जाइए। वीडियो में आप लोगों को दिखाती हूँ। ऑलरेडी अभी मैं एक गिलास पानी गर्म कर रही हूँ। एक टुकड़ा अदरक मिक्स किया है, फिर इलायची 2 पीस डालना है, तो गोल मिर्च डालना है, ब्लैक पेपर डालना है और सभी को कूट के थोड़ा सा नमक दीजिए और इसमें तुलसी पत्ता मिक्स करें। 1-2 तेज पत्ता डाल दीजिए। बोल हो रहा है अभी बोल हो रहा है तो चाय पत्ती में डाल दिए। आप डेली ऐसा बना के पी लीजिए तो सर्दी खांसी नहीं हो। अगर आप लोग को सर्दी खांसी हो रहा है तो डेली ऐसा बना के चाय पी लीजिए और सर्दी खांसी भी कम होता है।